भाई जी ये है वनीकरण यहाँ पे, और ये गड़त वालों की बकरियाँ हैं। और ये जो है बिल्कुल इतनी पौधा लगा रखे थे, इतनी बड़ी बड़ी बकरियाँ इतना नुकसान कर देती है कि एक भी पौधा जो पकड़ने नहीं देती। इन लोगों के साथ कई बार वार्ता हुई जंगलात की तरफ से भी, और ग्राम सभा गडोली की तरफ से भी इन लोगों की बहुत बार समझा गया, लेकिन इन लोगों ने नहीं माना हमारे। तो ये हमारा ग्राम सभा गडोली का आदमी है और इनका नाम बीसपाल है। मेरा नाम विजयपाल है। ये ऐसे काम कर रहे हैं यहाँ की, कितनी बार इनको बोलते हैं कि यहाँ बकरी मत लाओ पर लेकिन ये बार बार लाते रहते हैं। ये कहना मानते नहीं, ये किसी के भी नहीं मानते। बस हमने बहुत बार बोले।